नमस्कार दोस्तों, दिल वाली रसोई में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ विंटर स्पेशल दूध का शीरा, जो सर्दियों में बहुत फ़ायदा करता है। तो इसके लिए मैंने ले लिया है बेसन, पिसी इलायची, मगज बीज, खरबूजे के बीज और थोड़े से काजू और थोड़े से बादाम। तो सबसे पहले मैं एक पैन चढ़ा देती हूँ। तो हमारा पैन गरम हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे लगभग 2 टेबलस्पून घी। हमारा घी गरम हो गया है। अब हम डालेंगे इसमें 3 टीस्पून बेसन। अगर आप 2 ग्लास बना रहे हैं तो आपके लिए 3 टीस्पून घी है। मीन्स पर ग्लास मिल्क के ऊपर 1.5 टीस्पून बेसन। इसको हम लोग घी में अच्छे से भून लेंगे। ये हमारे दूध को थिकनेस देगा और एक सौंधा सा फ्लेवर देगा। जब हमारा बेसन अच्छे से भुन जाएगा और इसमें एक अच्छी सी खुशबू आने लगेगी, तब हम इसमें डालेंगे दूध। इसको हम लोग ऐसे स्टर करेंगे कि इसमें कोई भी गुलती ना रहे और अच्छे से स्टर हो जाए और जलने भी ना पाए। आप देख सकते हैं हमारे बेसन का कलर थोड़ा सा डार्क हो गया है और ये बहुत ही एरोमेटिक हो गया है। इससे बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। थोड़ा सा खरबूजे के बीज और थोड़ा सा चॉप्ड काजू हम इस समय डाल देंगे और थोड़ा सा हम लोग ऊपर डालेंगे। हम डाल देंगे इसमें दूध। आप देख रहे हैं हमारे ड्राई फ्रूट्स क्रैकल करने लगे हैं। मैंने अभी डाल दिया है 1 ग्लास दूध। हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, तब हम इसमें और दूध बढ़ाएंगे कि जिससे इसमें कुछ भी लम्स ना रहें। पहले जब अच्छे से 1 ग्लास मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें और ग्लास बढ़ाएंगे। ये मैंने 2 ग्लास के हिसाब से बेसन लिया था। मैंने 3 टीस्पून्स लिया था। तो मैं फिर से बताती हूँ कि 1 ग्लास दूध की बनाने के लिए 1.5 टीस्पून बेसन लेंगे। अब आप देख रहे हैं हमारे दूध में लम्स नहीं है, तो हम इसमें दूध बढ़ा सकते हैं। इसको एक अच्छा सा स्टर देंगे। जब इसमें बॉयल आ जाएगा तब हम इसमें शुगर डालेंगे। जब तक हमारा दूध खौल रहा है तब तक हम अपने बादाम के फ्लेक्स काट के रख लेते हैं। दूध हमारा लगभग खौलना शुरू हो गया है। तब तक हम अपने बादाम के फ्लेक्स काट लेंगे, फिर शक्कर डालेंगे, चीनी। तो 2 ग्लास मिल्क में हम लोग 4 टीस्पून्स शुगर डालेंगे या स्वाद के अनुसार। मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं कि जब हमने स्लो पे फ्लेम रखी हुई है तो हमारे दूध में कैसे ये घी ऊपर आने लगा है और क्रीम की लेयर पड़ने लगी है। यही पहचान है कि हमारा दूध बॉयल हो गया है, तैयार है। हम इसको फिर से मिक्स कर देंगे और अब डालेंगे हमारे बाकी के चॉप्ड नट्स, जिसमें थोड़े से काजू हैं और थोड़े से मगज बीज, काजू, आलमंड फ्लेक्स हम लोग ऊपर से डालेंगे जब हम सर्व करेंगे।
तैयार है हमारा मिल्क। अब हम इसको सर्व करेंगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, सर्दी के मौसम में ये बहुत ही रिफ़्रेशिंग लगता है। अगर हम इसको रात में एज अ सपर आफ्टर द डिनर हम लोग इसको लेते हैं तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद भी होता है। इसमें ये बहुत ही इसकी तासीर अच्छे से अच्छी गर्म होती है, जो कि हमें कोल्ड से बचाता है। तो तैयार है हमारा सर्दियों का रिफ़्रेशिंग बेसन का दूध। थोड़ा सा ऊपर से आलमंड फ्लेक्स। एंजॉय।